देखिए भाई, टाइमिंग चेन छोड़ने का सबसे आसान तरीका। ज्ञान स्पेशल चैनल पर आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस करिए। आप देख लिए 5-6 सामान की मदद से इसका साउंड भी बन जाएगा। यही सब ओरिजिनल हीरो का सब सामान हम डालेंगे इस बाइक में। उसके बाद हम देखिए भाई, टाइमिंग चेन छोड़ने का सबसे आसान तरीका, सबसे सरल तरीका। जब कभी भी आपका साउंड इंजन का अगर ख़राब हो जाए तो एक एक करके कभी भी मत आप डलवाएं इंजन में, क्योंकि आप अगर केम चैन रोलर डलवा देंगे तो आपको बार बार केम चैन डलवाने की नौबत आएगी। क्योंकि आप कभी भी डलवाएं तो पूरा सेट डलवाएं। यही हम पूरा सेट डाल के हम आपको दिखा रहे हैं। ये देख लीजिए, इंजन में ये जो सिंबल मैं बनाया हूँ, इंजन में ऐसे जैसे मैं बना के दिखा रहा हूँ वैसे इंजन में लगता है। यही पूरा किट आप डलवाएंगे अगर, तो आपका साउंड भी सही रहेगा, आपकी गाड़ी भी सही रहेगी। चला के आपको दिखा रहे हैं। देखिए भाई, ऑयल पंप लग गई है, ऑयल पंप गरारी लग गई है। इसलिए एक टाइमिंग चेन है, हीरो का ओरिजिनल टाइमिंग चेन है। बड़ा रोलर है आपका, बड़ा रोलर। देखिए, छोटा रोलर है, केम सॉफ्ट स्पॉकेट, केम सॉफ्ट स्पॉकेट है। तो देख लीजिए, पूरी तरीके से ये कट गई थी, ये अब न्यू लग रही है। ये खुसराड है, ये आपकी स्प्रिंग हो गई है, दिखाई दिया। ये मैग्नेट है, इसकी टाइमिंग मिलाने के लिए मैं लगा रहा हूँ। ये देख लीजिए, इसकी टाइमिंग मिलाने का तरीका, सही तरीका। देखिए भाई, इसकी टाइमिंग एकदम अच्छी तरीके से मिल गई है। इसकी टाइमिंग बिल्कुल अच्छी तरीके से मिल गई है। यही है इसकी टाइमिंग। इधर देख लीजिए, ये है इसकी टाइमिंग, पूरी अच्छी तरीके से मिल गई है। अब इसमें कोई काम नहीं है, बस सिर्फ इसको टाइट करना है। देखिए, इसका टाइमिंग चेन लग गया है पूरी तरीके से। टाइमिंग चेन लग गया है, बस कॉइल प्लेट सिर्फ हमको बांधना है। टाइमिंग चेन छोड़ के पूरा अच्छी तरीके से फाइनल हो गया है। सबसे आसान तरीका यही है टाइमिंग चेन छोड़ने का। पूरा किट डाल दिया जाएगा तो पूरा साउंड एकदम नया जैसा आवाज़ आएगा। पूरा किट डालना चाहिए, क्योंकि साउंड में नई जैसा साउंड आता है। एक एक करके सामान नहीं डालना चाहिए टाइमिंग चेन में कभी भी। इतना याद रखो, इतना ध्यान में रखो।